आज इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे कि इंस्टाग्राम एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हैं लेकिन अचानक क्या होता है कि आपके रील्स वीडियो पर आपकी आवाज़ आना बंद हो जाती है। जैसा कि आप देख सकते हैं ये आवाज़ आ रही है, लेकिन होता क्या है कि आपका एक समय पर ऐसा हो जाता है कि आपकी आवाज़ नहीं आती है, यानी कि आवाज़ आपकी नहीं आती है, रील आपकी चलती रहती है। तो अगर आपके इंस्टाग्राम में ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है तो इसे कैसे फिर सही करेंगे। अभी तो हमारा यहाँ पर सही है, देख सकते हैं आवाज़ आ रही है, लेकिन कल शाम के समय पर ये प्रॉब्लम हमारे पास आ गई थी कि आवाज़ नहीं आ रही थी लेकिन रील हमारी चल रही थी। तो अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है तो यहाँ से आइए बैक। बैक आने के बाद सबसे पहला काम, आप जाइएगा अपने मोबाइल के अंदर प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करके आप टाइप करेंगे इंस्टाग्राम। जैसे आप टाइप करेंगे आपके सामने इंस्टाग्राम ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर देखना है कोई अपडेट है या नहीं। अगर कोई अपडेट आया है तो पहले आप इसे अपडेट कर लीजिए लेटेस्ट वर्जन में, ताकि अच्छे से काम करे। फिर आप इसे ओपन करिए और देखिए अब आवाज़ आ रही है या फिर नहीं। अगर अभी भी ना आए तो यहाँ से बैक आइए और अपने इंस्टा पर लॉन्ग प्रेस करिए, आई के बटन पर क्लिक करिए और यहाँ पर एक बटन मिलेगा क्लियर डेटा, आप इस पर क्लिक करिए और क्लियर कैच पर क्लिक करिए, ओके करिए। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करिए, ओके करिए। इतना काम करने के बाद बैक आइए। बैक आने के बाद एक बार अपने मोबाइल में एरोप्लेन मोड को चालू करिए। कभी कभी ऐसा होता है कि आपके मोबाइल में कोई ऐसा ग्लिच आ जाता है जिसकी वजह से साउंड वर्क नहीं करता है, मोबाइल का साउंड। तो एक बार ट्राई करना आप यूट्यूब को चला करके कि वहाँ पर आवाज़ आ रही है या नहीं। हो सकता है कि आपके साउंड में कोई प्रॉब्लम हो गई होगी, तो आपके यूट्यूब में, इंस्टा पर कहीं पर भी आवाज़ नहीं आएगी। इतना काम करने के बाद अब आपको जाना होगा इंस्टा में और फिर से आपको रील पर जाना होगा और अब देखना होगा कि आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है। जैसा कि अभी आवाज़ आ रही है तो इतना काम करिए, आपकी आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। लेकिन अभी भी नहीं आ रही है तो अब आपको बताते हैं। इंस्टाग्राम में कभी कभी कोई ऐसा ग्लिच आ जाता है जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है। तो अब आपको अपनी आईडी का पासवर्ड पहले पता कर लेना है, फिर आपको इंस्टाग्राम पर लॉन्ग प्रेस करना है और यहाँ पर मिलेगा डिलीट बटन, आपको इसे डिलीट कर देना है। डिलीट करने के बाद अब आपको जाना होगा प्ले स्टोर में और यहाँ पर आप सर्च बार पर क्लिक करके इंस्टाग्राम की लाइट एप्लीकेशन को ओपन करिए। इंस्टाग्राम की एक लाइट एप्लीकेशन आती है, 1 से 2 दिन तक आप ये वाली एप्लीकेशन चलाइए। आईडी को आप अपनी लॉगिन करिए और रील के बटन पर आइएगा। तो यहाँ पर आपकी रील चलना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर आपकी आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। यहाँ पर आवाज़ आपकी आती रहेगी, कोई भी परेशानी आपको नहीं मिलेगी। लेकिन आपको 1 से 2 घंटे इंतज़ार करना है और फिर आप इंस्टा पर जाइए, वहाँ पर भी आना स्टार्ट हो जाएगी।